हाय गाइस, ये मैंने अमेज़ॉन से मंगाया है एक्रेलिक कलर्स का सेट। इसकी हम अनबॉक्सिंग करते हैं। मैं बहुत एक्साइटेड हूँ अपने कलर्स को देखने के लिए। देखते हैं इसके अंदर क्या क्या है। इसके अंदर एक कैनवास शीट है, एक्रेलिक कलर्स, मेटेलिक कलर्स, ग्लास कलर, 3D आउटलाइनर्स, ये है ग्लास कलर्स, ब्रश और मोर एक्रेलिक कलर्स, इसके अंदर क्या है? इसके अंदर ये शेड मिक्सिंग के लिए दे रखा है। इसमें एक पेंटिंग भी है, लैंडस्केप पेंटिंग, जिसको हम कलर कर सकते हैं। इसमें 10 कलर्स हैं, जिनके थ्रू हम ये बाकी कलर्स भी बना सकते हैं मिक्स करके। जो मिक्सिंग का उन्होंने पेपर दे रखा है हमें। ये है मेटेलिक कलर्स। वाव, गोल्डन, मेटेलिक, सिल्वर। इसमें बेसिक 6 कलर्स हैं। रेड, ग्रीन, ब्लू, येलो, वाइट, ब्लैक। ये ग्लास कलर्स। इसके अंदर इन्होंने ये 6 ट्यूब्स दे रखी हैं। और इसमें क्या है? इसमें भी एक और ग्लास कलर है। इसको यूज़ करने के लिए उन्होंने ये अलग से दिया हुआ है कैप। ये हैं 3D आउटलाइनर्स। देखो कितने सारे कलर्स हैं। ये 3D आउटलाइनर्स हैं, कुछ ट्यूब्स हैं और कुछ कीप जैसे उन्होंने बनाई हुई हैं बोटल्स। ये बेसिक कलर्स हैं, 5 और 5 ही ग्लिटरी हैं। वाव, कितने प्यारे लग रहे हैं ये देखने में। मैं तो इनको यूज़ करने के लिए बहुत ज़्यादा, मेरे से वेट नहीं हो रहा है।
ये है शेड मिक्सिंग पेपर और ये है पेंटिंग। इसको हम ट्रेस करके भी बना सकते हैं। वाह, कितना अच्छा लग रहा है। जैसे हर बच्चे को अपना न्यू कोर्स आने के बाद में सिलेबस आता है तो सारी बुक्स देखने में अच्छा लगता है, कलर्स देखने में, ऐसे मुझे सेम ऐसे ही फीलिंग आ रही है कि मैं जल्दी से इनको यूज़ करूँ, इनको देखूँ कि कैसे इनसे काम होता है, कैसे यूज़ करने के लिए मैं बहुत एक्साइटेड हूँ। ये फाइन ब्रश है और ये एक्रेलिक शीट है जिसको मैं बाद में यूज़ करूँगी। बाय गाइस, थैंक यू फॉर वॉचिंग। मैंने यूज़ करने के बाद मैं आपको रिव्यूज़ ज़रूर दूँगी। अगर आपको भी सेम कलर्स चाहिए तो आप भी अमेज़ॉन की साइट से ले सकते हैं, मैं लिंक दे दूँगी।